हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल ट्रिक इन्फो पर। जैसा कि आप लोगों को पता है कि समय के साथ साथ हमारा जो स्मार्टफोन है उसमें काफी सारी परेशानी आती रहती हैं। अक्सर हम लोगों ने ये देखा है कि हमारा जो स्मार्टफोन है समय के साथ साथ उसमें जो आवाज होती है वो कम हो जाती है। इससे हमें क्या परेशानी होती है, जैसे मान लीजिए किसी का कॉल आ गया तो मुझे आवाज कम आएगी, या फिर मैं स्पीकर पर बात कर रहा हूँ तो मेरी जो स्पीकर पर जो आवाज होती है वो कम जाती है या मुझे कम आती है। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले तो हम लोग सर्विस सेंटर जाते हैं। अगर हमारा वारंटी से बाहर हो चुका है तो हम लोग क्या करते हैं, किसी रिपेयरिंग वाले को दिखाते हैं। ठीक है, वहां पे क्या होता है, हमारा पैसा इन्वेस्ट होता है खामा या फिर हमारे फोन में रिपेयरिंग करानी पड़ती है, हमें फोन को ओपन कराना पड़ता है। तो इस कंडीशन में हमें क्या करना है, अपने फोन को बिना नुकसान पहुंचाए बिल्कुल घर पर ही आप अपना फ्री में अपने फोन को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं, यानी कि समस्या का समाधान आप घर पर ही कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल लाइव दिखाऊंगा कि आप अपने फोन के स्पीकर को बिना नुकसान पहुंचाए कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, इससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, आप लोगों को एक सॉफ्ट ब्रश का इस्तेमाल करना है। आप घर में ही मौजूद किसी भी ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको सिर्फ ये ध्यान देना है कि वो जो ब्रश है काफ़ी सॉफ्ट होना चाहिए, साथ ही सूखा यानी कि ड्राई होना चाहिए, और साफ़ सुथरा यानी कि नीट एंड क्लीन होना चाहिए। इसके ज़रिए आप अपने स्पीकर्स को धीरे धीरे साफ़ कर सकते हैं, जैसा कि मैं आप लोगों के सामने कर रहा हूँ। आपको बिल्कुल इसी तरीके से करना है, वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना है, तभी आपको समझ में आएगा कि हमें कैसे कैसे इसे क्लीन करना है। ठीक है ना। वैसे तो मैंने जो ये ब्रश लिया है ये इसलिए लिया है, थोड़ी इसके जो हेयर हैं वो थोड़े लॉन्ग हैं, यानी कि बड़े बड़े हैं, तो स्पीकर में आराम से ये अंदर जा रहे हैं और धीरे धीरे मैं इसे रगड़ के साफ़ कर दूंगा। आपको ज़्यादा जोर नहीं लगाना, नहीं तो स्पीकर भी ख़राब हो सकते हैं। बस आपको मेन ध्यान ये रखना है, ये जो इसके जो हेयर हैं यानी कि इसके जो बाल्स हैं ये थोड़े से बिल्कुल साफ़ होने चाहिए और ये बिल्कुल सॉफ्ट होने चाहिए। तो ये तो हमारा होममेड तरीका था। इसके अलावा अगर आपको थोड़े बहुत पैसे लगाने हैं तो और भी काफ़ी सारे तरीके हैं, मैं आपको बता देता हूँ जब तक मैं इसे साफ़ कर रहा हूँ। आप लोगों ने नाम सुना होगा प्रोफेशनल क्लीनिंग किट। इस तरीके से भले ही आपके थोड़े से पैसे खर्च हो जाएं, लेकिन आपका जो फ़ोन है बिल्कुल सुरक्षित तरीके से साफ़ हो जाएगा। आप ऑफलाइन मार्केट या फिर ऑनलाइन मार्केट से एक स्मार्टफोन क्लीनिंग किट खरीद सकते हैं और इसके ज़रिए अपने स्पीकर्स को भी साफ़ कर सकते हैं। और आपने एक नाम और सुना होगा, कंप्रेस्ड एयर पंप। ठीक है, इसे भी आप ऑनलाइन ही मंगा सकते हैं। एक कंप्रेस्ड एयर पंप के ज़रिए आप सिर्फ फ़ोन के स्पीकर ही नहीं, बल्कि आप जो हमारा जो चार्जिंग पोर्ट होता है उसमें भी काफ़ी सारी डस्ट चले जाती है, जिससे हमारा जो चार्जिंग जो पॉइंट होता है वो ख़राब हो जाता है या फिर लूज़ हो जाता है। ठीक है, उसको भी आप इसके थ्रू साफ़ कर सकते हैं। और अगर आप लोगों के पास ब्रश भी नहीं है, ड्राई ब्रश नहीं है, और ये सारे जैसे मैंने पंप वगैरह बताया, क्लीनिंग किट बताई, ये सब नहीं है, तो फिर हमारे पास एक ही चीज़ बचती है, वो है बिल्कुल ड्राई और एक सूखा कपड़ा। इसके लिए आपको घर में ही मौजूद किसी भी साफ़ कपड़े से भी आप अपना फ़ोन का जो स्पीकर है साफ़ कर सकते हैं। यहाँ आपको ध्यान देना होगा कि सफाई के समय कपड़े का कोई भी फैब्रिक स्पीकर में ना रह जाए। इससे क्या होता है, डस्ट तो हमने साफ़ कर दी, लेकिन वो कपड़े का जो पार्टिकल्स होता है वो अंदर रह जाता है और हमें और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। तो मैं तो यही कहूँगा, सबसे आसान तरीका और बिल्कुल सुरक्षित तरीका यही है। आपके पास या तो कोई टूथब्रश हो, या फिर जैसा आप लोग मैं देख रहे हैं कि मैं जिस ब्रश से कर रहा हूँ ऐसा कोई ब्रश हो, और सॉफ्ट होना चाहिए, बिल्कुल नीट एंड क्लीन होना चाहिए। आप धीरे धीरे इसे क्लीन कर सकते हैं। ठीक है, और ये आप महीने में एक बार ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इसमें पैसे तो हमारे लग नहीं रहे, बिल्कुल फ्री है ये। इससे क्या होता है, जैसे हमारे हम पॉकेट में मोबाइल डाल लेते हैं या फिर रास्ते में हम लोग हाथ में लेके चलते रहते हैं, किसी बैग में रख लेते हैं, तो उसमें जो डस्ट होती है वो हमारे स्पीकरों में धीरे धीरे इकट्ठा हो जाती है, क्योंकि काफ़ी बारीक होती है। इससे क्या होता है, हमारे जो स्पीकर होते हैं वो धीरे धीरे उनके होल्स होते हैं वो बंद हो जाते हैं। इन्हीं ब्रश के थ्रू आप इन्हें ओपन कर सकते हैं, इन्हें साफ़ कर सकते हैं, इन्हें क्लीन कर सकते हैं। तो मेरा ये काफ़ी हद तक बिल्कुल साफ़ हो गया है, और अब मैं ब्रश के बाद थोड़ा सा कपड़े से इसे क्लीन कर रहा हूँ। ठीक है ना। तो आप लोगों को भी बिल्कुल इसी तरीके से करना है, और मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ थोड़ा सा साफ़ करके इसे। ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है अब, और मैं एक बार ऊपर से भी इसे क्लीन कर देता हूँ। ठीक है, अब मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए आप, मेरा जो स्पीकर है बिल्कुल साफ़ हो चुका है। ठीक है, अब मेरे को जो आवाज़ है वो भी बिल्कुल क्लीन आएगी। और मैं आपको नीचे भी दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो होल्स से मेरे को जो लंबा लंबा ब्रश मैंने इसीलिए लिया था कि वो अंदर तक चले जाएं। ठीक है, तो आप लोगों को भी इसी तरीके का ब्रश लेना है, सॉफ्ट होना चाहिए, जैसे मैंने लिया था बिल्कुल सॉफ्ट। इसी तरीके से आप अपने फ़ोन का जो स्पीकर है उसे साफ़ कर सकते हैं, आपको रिपेयरिंग वाले के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें।